So today's topic is about tool life. It is topic from manufacturing process. It is included in tool dynamics and machinability. So let's discuss about the tool life. The basic definition for tool life is interval of time for which the tool works satisfactorily between the two successive sharpening. Now sharpening is also known as grinding. So between two successive grinding in which the tool works satisfactorily for machining of the material, it is known as the tool life. So this is the definition I have marked here. Now next point is, when the tool wears and its wear increases continuously, it loses its cutting ability and must be regrounded. So we are using the tool again and again for the machining, and when its the wear increases continuously, then the cutting ability also decreases, and thus then we have to do it we have to reground it. Okay, so increasing wear increase continuously, it loses its cutting ability. Okay, when does it lose its cutting ability? When the wear increases continuously. So tool life is used to calculate the tool material performance and machinability of workpiece material. What it is used for? It is used for calculating the tool material performance and machinability of workpiece material. So see, why the tool life is important in theoretical way? So to calculate the tool material performance and machinability. So the simple. Now tool life can be expressed in the following way. Now what are the ways in which the tool life can be expressed? So first is time period in minute between two successive grindings, as we have seen in definition. Then number of components machined between two successive grinding, and then the volume of metal removed between two successive grinding. So these are the three ways in which the tool life can be expressed. So further, what we have seen, how the tool life can be expressed. Okay, there were three ways. I have marked it here. Then what is the definition for tool life? It is interval of time for which tool works satisfactorily between two successive grindings. And what happens when the wear increases? It loses its cutting ability. So far we have studied the basic about tool life. What is tool life and how is it expressed and how it is harmed. Now mostly for tool life expression, third method is also used. Okay, what is the third method now we are going to see. Volume of metal removed per minute is pi dt Fn. Okay, this is pi. By mistake it is printed this. So this is pi dt Fn. Now what is your d? D is your workpiece diameter. Okay, t is your depth of cut in mm. Okay, I have already mentioned it here. So d is your workpiece diameter in mm, t is your depth of cut in mm, f is your feed rate, and n is your number of revolution of workpiece per minute. Now what are these terms, feed rate, now then the depth of cut? We have already studied this. Okay, so this is the terms we are going to discuss and we are going to use in further formulas. So if t is the tool failure time in minutes, then total volume of material removed for tool failure would be, so total volume of material removed for tool failure, we will denote it by V. So V equals to pi D T F N and T, capital T. What is your T? T is your tool failure time in minutes. Its unit is mm cube. Okay, volume unit is mm cube.
Is it clear? Now we have to get the formula for v. That is, cutting speed v is equal given by. V is equal to cutting speed. It is given by. Now see, v is equal to 1/π/dN/1000. Okay, per minute we are calculating. If we have to calculate per second, then into 60. Okay, that is pi dn then equals to v into 1000. Okay, so pi dn equals to v into 1000. Is it clear? So from all these equations over here, what we get to know? We get to know that total volume of metal removed for tool failure can be also written as, so total volume of metal removed for tool failure can be written as, okay, we will see total volume equals to v into 1000, okay, into T into F into T M cube. Okay, now we have I have told you here before this equation, I have told you pi D N equals to your V into 1000. Okay, now in this formula, V stands for velocity, 1000, okay, into T, which is depth of cut, F, which is feed rate in mm per revolution, and T, capital T, which is time of tool failure in minutes. Okay, and the unit is mm cube. Okay, so this was the formula for volume of metal removed from the tool failure. Okay, so we have completed, this was the short topic of tool life. We have completed this topic of tool life now. Now let's see next topic, that is factor affecting tool life. What are the factors which affect the tool life? So the life of the tool, cutting tool, is affected by the following factors. Let's see which are they. First is your cutting speed. Second is your feed and depth rate. We are going to see these all in detail. Okay. For now, just remember what are the factors. Okay. First is your cutting speed. Second is your feed and depth of cut. Third is your tool geometry. Fourth is your tool material. Fifth is your work material. Sixth is your nature of cutting. Seventh is your rigidity of machine, tool and work. That is a workpiece. Machine, tool or workpiece ka rigidity. Then here comes your 8, which is your cutting fluid which you are working. So these all are the factors which actually affects your tool life. We have already studied what is tool life. So tool life kya hai aapki? Tool life hai interval of time for which tool works satisfactorily between the two successive grindings. Ab ye to apna kaam kar raha hai, par agar kuch hum acche se nahi kar rahe operation, speed kam hai, depth of cut jyada hai, kuch aise hai, to what, these are the factors which actually affects the tool life. So let's study the factors now. So hum cutting speed pe jayenge pehle to. So let's study cutting speed. So cutting speed is the major factor for affecting the tool life. See, it is a major factor for affecting tool life. It varies inversely with the tool life, which leads to generation of parabolic curve. Now we are going to see the parabolic curve after completing this theory first. So pehli cheez kya hai, major factor hai tool life affect karne mein. Dusri cheez humne kya dekhi, it varies inversely with the tool life.
Okay, now we are going to see the parabolic curve. So before that, let's finish these two points also. Then the relation between the tool life and the cutting speed is inversely inverted by F.W. Taylor. Hence, sometimes the equation is also called Taylor equations. So this is excuse me. So उस equation को Taylor's equation भी कहते हैं. Okay. तो ये जो equation है Vt raised to n equals to c जो मैंने यहाँ पे mention की है. ठीक है. यहाँ पे mention की है. तो इधर आपका v क्या है? V is again your cutting speed in meter per minute. We have already seen what is v in tool life. ओके okay, हमने क्या निकाला था? टोटल वॉल्यूम ऑफ मेटल रिमूव फ्रॉम द टूल फेल्यूर, इसका फॉर्मूला निकाला था. उसमें हमने वी देखा था, तो वी क्या था हमारा? कटिंग स्पीड इन मीटर पर मिनट. देन टी, कैपिटल टी, कैपिटल टी है हमारा टूल लाइफ इन मिनट्स. ठीक है. स्मॉल एन, स्मॉल एन है हमारा टूल लाइफ इंडेक्स. ओके okay. ये डिपेंड, जो टूल लाइफ इंडेक्स है वो आपके डिपेंड रहता है टूल के मटेरियल पे. ओके. और सी है आपका कांस्टेंट. तो वी टी एन सी ये क्या है आपको समझ गया. नाउ जैसे मैंने आपको बोला हम कर्व देखने वाले हैं, सो लेट्स सी द रिलेशनशिप बिटवीन कटिंग स्पीड एंड टूल लाइफ. ठीक है. तो मैं आपको कर्व दिखाता हूँ. सो देखिए, ये टूल लाइफ है यहाँ पे, ये कटिंग स्पीड है. ठीक है. तो ये है आपका पैराबोलिक कर्व जो मैं आपको बता रहा था. ठीक है. दिस इज द पैराबोलिक कर्व ऑफ कटिंग स्पीड, दैट इज वी मीटर पर मिनट वर्सेस टूल लाइफ टी मिनट. ठीक है. So, अब चलते हैं, कटिंग स्पीड आपका हो गया. ठीक है. फर्स्ट फैक्टर आपका हो गया, तो अब चलते हैं सेकंड फैक्टर पे, विच इज योर फीड एंड डेप्थ ऑफ कट. फीड एंड डेप्थ ऑफ कट आर इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स विच अफेक्ट द टूल लाइफ एप्रिशिएबली. नाउ हाउ? दे आर ऑल्सो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टूल लाइफ. जैसे ही कटिंग स्पीड इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, वैसे ही फीड और डेप्थ ऑफ कट भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है टूल लाइफ से. ओके. देखिए, पहली चीज तो ये भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर है. जैसे कटिंग स्पीड था, वैसे ये भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर है. दूसरी चीज, ये भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आपके टूल लाइफ से. नाउ फॉलोइंग इज द इंपीरियल रिलेशन बिटवीन द कटिंग स्पीड, टूल लाइफ, फीड रेट एंड द डेप्थ ऑफ कट. देखिए, तो मैं अब फॉर्मूला लिखने जा रहा हूँ, विच इज द रिलेशन बिटवीन कटिंग स्पीड, टूल लाइफ, फीड रेट एंड डेप्थ ऑफ कट. तो लेट्स, सो दिस इज द रिलेशन ऑफ कटिंग स्पीड, टूल लाइफ, फीड रेट और डेप्थ ऑफ कट. तो इसमें देखिए, ये फॉर्मूला क्या है? 257 डिवाइडेड बाय टी रेस टू 0.19 इंटू एफ रेस टू 0.236 इंटू टी रेस टू 0.8 मीटर पर मिनट. अब इसमें वी कटिंग स्पीड है, टी आपका टूल लाइफ इन मिनट है, एफ इज इक्वल्स टू फीड रेट है और टी इज इक्वल्स टू डेप्थ ऑफ कट है. तो ठीक है, ये अंडरस्टूड है. सो दिस इज द जनरल रिलेशन बिटवीन दिस फोर थिंग्स. नाउ दिस रिलेशन समटाइम्स ऑल्सो एक्सप्रेस दैट. नाउ दिस रिलेशन इज ऑल्सो एक्सप्रेस्ड एज वी इज इक्वल्स टू C upon F raise to A and T raise to B. ठीक है. तो V यहाँ पे कटिंग स्पीड है, F फीड रेट और T डेप्थ ऑफ कट इन mm. ठीक है. तो यही ऊपर के रिलेशन को नीचे ये भी ऐसा भी दिया जाता है. तो इसमें C तो आपका कांस्टेंट है और A और B क्या है? तो A और B कांस्टेंट विच डिपेंड्स ऑन द मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ वर्कपीस मटेरियल. ठीक है. दे आर ऑल्सो कॉन्स्टेंट. जैसे सी आपका जो कॉन्स्टेंट है वो भी आपके मटेरियल पे डिपेंड होता है, वैसे ही ए और बी जो है वो भी आपका कॉन्स्टेंट डिपेंड ऑन द मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ द वर्क पीस मटेरियल. इज इट अंडरस्टूड? सो
फीड और डेप्थ ऑफ कट ये कैसे वेरी करते हैं, ये कैसे इम्पोर्टेंट है वो हमने देखा टूल लाइफ के लिए। ये दो रिलेशंस देखे हमने, ये दोनों फॉर्मूले इम्पोर्टेंट है, ठीक है। पहला है 257 डिवाइड बाय टी रेस टू 0.19 इंटू एफ रेस टू 0.36 इंटू टी रेस टू 0.8 मीटर पर मिनट, और दूसरा है आपका v इक्वल्स टू c अपॉन f रेस टू a एंड इनटू t रेस टू b। सो दिस वाज अबाउट फीड रेट एंड डेप्थ ऑफ कट। नाउ अब बात करते हैं टूल ज्योमेट्री की। नाउ टूल ज्योमेट्री हमें कैसे इंपॉर्टेंट है इन केस ऑफ टूल लाइफ, सो लेट्स सी। सो इफ द रेक एंगल इज इंक्रीज्ड इन पॉजिटिव डायरेक्शन then the cutting force or bit generation are reduced which increase the tool life. If the rake angle is increased in positive direction then the cutting force and the heat generation are reduced with increase of tool life. देखिए अगर rake angle आपने increase किया positive direction में तो क्या होगा, heat generation जो है वो रिड्यूस होगी और आपकी टूल लाइफ जो है वो इंक्रीज होगी, ठीक है। ज्योमेट्रिक पैरामीटर्स दैट इज टूल एंगल्स ऑफ कटिंग आर टूल अफेक्ट द टोटल परफॉर्मेंस ऑफ द टूल, ओके। ज्योमेट्रिक पैरामीटर्स इंपॉर्टेंट है टूल टूल के लिए, क्यों, क्योंकि वो टोटल आपका जो टूल का यूसेज है वगैरह वो सब उस पर डिपेंड करता है। जैसे आपने देखा कि रेक एंगल, हमने ये इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा कि रेक एंगल अगर हम इंक्रीज करेंगे पॉजिटिव डायरेक्शन में तो आपका हीट कम होने वाली है और इसके लिए आपका लाइफ बढ़ने वाली है टूल की। सिमिलरली अब हम और एग्जांपल्स देखेंगे वैसे, पर अब नेक्स्ट पॉइंट पे जाते हैं। वेयर एज इफ इट इज टू लार्ज देन इट रिड्यूस मैकेनिकल स्ट्रेंथ ऑफ द टूल एंड हेंस द टूल लाइफ। अगर वो ज़्यादा रहा तो प्रॉब्लम है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है वो कम कर देता है, उसके वजह से वो ब्रेक होने के चांसेस ज़्यादा है, इसलिए टूल लाइफ कम हो जाती है, ठीक है। हेंस द रेक एंगल शुड बी बिटवीन 5 डिग्री टू प्लस 10 डिग्री, -5 डिग्री टू प्लस 10 डिग्री, वेयर निगेटिव साइन इंडिकेट्स निगेटिव रेक एंगल। देखिए तो आपको पता क्या चलता है, आपको यहाँ पे टूल ज्योमेट्री की रेक एंगल कितना चाहिए उसकी रेंज समझ गई, उसकी रेंज पता चल गई आपको। क्या पता चला कि -5 to -10 के बीच में चाहिए अगर अच्छा परफॉर्मेंस करना है तो, टूल को अच्छा परफॉर्म करना है तो, ओके, उसकी लाइफ बढ़ानी है तो। रिलीफ और द क्लियरेंस एंगल आर यूज टू प्रिवेंट द रबिंग ऑफ द टूल फ्लैंक अगेंस्ट द वर्क सरफेस। जो रिलीफ और क्लियरेंस एंगल जो रहता है वो क्यों रहता है, टू प्रिवेंट द रबिंग ऑफ टूल फ्लैंक अगेंस्ट द वर्क सरफेस। देखिए अब अगर रेक एंगल, रिलीफ एंगल, क्लियरेंस एंगल ये आपको अगर इजी आपको नहीं समझ रहे तो मैंने नोमेनक्लेचर ऑफ टूल वीडियो किया था, उसमें जाके आप चेक कीजिए कि कौन से पार्ट्स को क्या क्या कहा जाता है। सो रिलीफ और जो क्लियरेंस एंगल है वो यूज कब किया जाता है, टू प्रिवेंट द रबिंग ऑफ टूल फ्लैंक अगेंस्ट वर्क सरफेस। इफ इट इज टू लार्ज देन वीकनिंग ऑफ टूल ऑकर्स एंड हेंस रिडक्शन इज द टूल लाइफ। जनरली इट वेरीज बिटवीन 5 डिग्री टू 8 डिग्री। तो रेक एंगल, रिलीफ एंगल और क्लियरेंस एंगल हमारा कितना होना चाहिए, 5 डिग्री टू 8 डिग्री तक, ठीक है। वो ज़्यादा लार्ज बड़ा नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा बड़ा हुआ तो क्या होगा, टूल लाइफ कम हो जाएगी हमारी। तो देखिए अब ये जो रेंज है वो इजी भी है आपको याद रखने के लिए। तो रिलीफ एंगल और क्लियरेंस एंगल की रेंज क्या चाहिए, वो चाहिए हमारी 5 to 8 डिग्री, और रेक एंगल की रेंज क्या चाहिए, वो चाहिए हमारी -5 डिग्री टू प्लस 10 डिग्री, ओके। नाउ ये हमारे हो गए दो एंगल्स का इन टूल ज्योमेट्री। अब आगे का जो एंगल है वो है हमारा कटिंग एज एंगल। कटिंग एज एंगल का क्या है कहना, तो कटिंग एज एंगल आल्सो अफेक्ट द टूल लाइफ इन द सिमिलर वे एज अ रेक एंगल एंड रिलीफ एंगल
Hence, it is kept between 5 degree to 8 degree. Cutting angle be problem, matlab it can cause a problem to our tool life. So it is also kept between 5 degree to 8 degree. Now see, it is too easy for you to keep in mind these angles, okay? दो तो पाँच डिग्री से आठ डिग्री तक है, और एक तीसरा जो है रेक एंगल वो माइनस फाइव टू प्लस टेन है. सो सिंपल. नाउ नोज रेडियस इंक्रीज एब्रेशन विच हेल्प इन इम्प्रूविंग द सरफेस फिनिश टूल स्ट्रेंथ एंड हेंस द टूल लाइफ. देखिए ये नोज रेडियस का मैंने, अगर आपने वो नॉमेनक्लेचर का वीडियो देखा होगा, इम्पोर्टेंट टर्म्स इन कटिंग टूल, तो उसमें मैंने आपको बताया था, एक रेंज बताई थी. सो नोज रेडियस क्यों दिया जाता है और नोज रेडियस का रेंज क्या होती है. सो जनरली नोज रेडियस की रेंज होती है आपकी 0.4 mm टू 0.16 mm. ओके, मैं यहाँ पे लगे तो आपको लिख के रखता हूँ, द नोज रेडियस रेंजेस इज बिटवीन 0.4 mm ओके टू मिलीमीटर टू 0.16 mm. ओके, सो ये नोज रेडियस की रेंज है फॉर अ प्रॉपर वर्किंग ऑफ टूल. सो ये था हमारे टूल ज्योमेट्री के बारे में. अब हम नेक्स्ट देखते हैं टूल मटेरियल. सो टूल मटेरियल क्या है, कौन सा चाहिए? तो टूल मटेरियल विच कैन विथस्टैंड मैक्सिमम कटिंग टेम्परेचर विदाउट लूजिंग इट्स मैकेनिकल प्रॉपर्टी एंड ज्योमेट्री विल एंश्योर मैक्सिमम टूल लाइफ. तो टूल मटेरियल हमारा कैसा चाहिए? हमारा टूल मटेरियल ऐसा चाहिए कि जिसे टेम्परेचर से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, और उसके मैकेनिकल प्रॉपर्टीज और जो अच्छे चाहिए, उसके ज्योमेट्री को कोई हार्म नहीं होना चाहिए, मतलब उसकी स्ट्रेंथ अच्छी चाहिए. तो व्हाट आर द पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट फॉर टूल मटेरियल? इट मस्ट विथस्टैंड मैक्सिमम कटिंग टेम्परेचर, then without losing its material property and geometry will ensure maximum tool life. So these are the properties which are required for a good tool material. Hence, higher the mechanical property, that is mostly hardness, toughness. So अगर ज़्यादा मतलब hardness और toughness ज़्यादा रहेगा in the tool, material longer will be the tool life. तो टूल मटेरियल तब आपकी टूल मटेरियल की लाइफ ज्यादा रहेगी. ये फुल हो गया, ये टूल चाहिए, ठीक है. तो हार्डनेस और टफनेस, ये जो दो चीजें हैं, ये आपके मटेरियल में ज्यादा चाहिए, तब आपके टूल लाइफ ज्यादा होगी. सो टूल मटेरियल का भी क्लियर हो गया आपको. अब वर्क मटेरियल, मतलब वर्क पीस मटेरियल. ऐसा तो नहीं होगा ऐसा अलग ही टूल मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, वर्क मटेरियल जो है वो ज़्यादा ही टफ है, तो फिर टूल मटेरियल भी क्या करेगा. तो इसलिए वर्क मटेरियल भी डिस्कस करना चाहिए, जिसके वजह से जो आपकी टूल की लाइफ है, जो टूल आप यूज़ कर रहे हो वो ज़्यादा देर तक रहे, टूल लाइफ उसकी ज़्यादा रहे. तो वर्क मटेरियल, सो हायर द हार्डनेस ऑफ द वर्क मटेरियल, ग्रेटर विल बी द टूल वियर एंड हेंस शॉर्टर टूल लाइफ. तो अगर टूल मटेरियल, वर्क मटेरियल की आपकी हार्डनेस ज़्यादा होगी, तो उसके वजह से आपका क्या होने वाला है, उसके वजह से आपका लाइफ ऑफ टूल विल बी शॉर्टर. क्यों? वो हार्डर है तो ऑफ कोर्स वियर ज़्यादा होगा. सो नेक्स्ट पॉइंट इज, एट हाई टेम्परेचर मेटल्स हैव टेंडेंसी टू स्टिक टू द टूल फेस विच रिजल्ट इन मोर फ्रिक्शन, high amount of wear on the tool and hence shorter tool life. So generally high temperature पे क्या होता है, जब tool आपका stationary रहता है, material आपका rotating रहता है, तब जैसे मैंने आपको types of chips में बताया, continuous chips with built up edges, वो example ले सकते हैं. तो जिसके वजह से क्या होता है ना, weld हो जाता है, जो आपकी chip है वो weld हो जाती है machine के tool को. टूल को अगर वेल्ड हो गई, तो जिसके वजह से क्या होता है, जो नोज रहता है, नोज पे अगर वो वेल्ड हो गई, तो नोज का जो रेडियस हमने प्रोवाइडेड रहता है वो बिगड़ जाता है, इसलिए आपकी सरफेस फिनिश भी अच्छी नहीं होती
और आपकी टूल लाइफ भी कम हो जाती है, ओके आपका टूल वियर हो जाता है। सो एट हाई टेम्परेचर मेटल हैव टेंडेंसी टू स्टिक द टूल फेस विच रिजल्ट इन मोर फ्रिक्शन हाई अमाउंट ऑफ वेयर ऑन टूल एंड हेंस शॉर्टर लाइफ। सो टूल वर्क मटेरियल, टूल मटेरियल दोनों हो गया। तो मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था कंटिन्यूस और कंटिन्यूस चिप विथ बिल्टअप एजेस में। सो दैट वॉज क्लियर दैट टाइम ओनली। सो अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है नेचर ऑफ कटिंग। सो लेट्स डिस्कस नेचर ऑफ कटिंग। सो टूल लाइफ इज ऑल्सो अफेक्टेड बाय कटिंग नेचर, दैट इज whether it is continuous or intermediate. If continuous cutting, tool life is more than, in continuous cutting, tool life is more than intermediate cutting, intermittent cutting. So देखिए कटिंग का नेचर ऑफ कटिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका लाइफ ऑफ टूल के लिए। अब इसमें तो बहुत है वैसे कहने लायक, बहुत एक्सप्लेन करने लायक है, बट अगर किया तो वैसे भी आपको समझने नहीं वाला, तो एकेडमिक्स के लिए हम जितना दिया है उतना ही समझेंगे। तो टूल लाइफ जो है वो कहाँ इफेक्ट हो सकती है, अगर कंटिन्यूस कटिंग रही तो इट्स वेरी गुड फॉर टूल, ओके, बट अगर इंटरमीडिएट कटिंग रही तो देन इट्स प्रॉब्लम दैट द टूल विल वियर फास्ट एंड दे हेंस द टूल लाइफ विल बी लेस। तो यही दो पॉइंट है जो मेंशन किया गया है आपके बुक में भी, और यही आपको लिखना भी है। यू डोंट हैव टू क्लाइम इनटू मोर टेक्निकल थिंग्स इफ इट इज नॉट गिवन इन योर सिलेबस। उसके बाद हमारा पॉइंट है रिजिडिटी ऑफ मशीन टू टूल एंड वर्क्स। सो मशीन टूल और वर्कपीस, उसमें रिजिडिटी, उसकी रिजिडिटी, तो मशीन टूल एंड वर्कपीस बोथ should remain rigid while machining operation. If they are not rigid, then vibrations are developed and hence cutting tool will be subjected to intermittent cutting instead of continuous cutting. So machine tool और work, ये दोनों आपके rigid चाहिए। आपने work piece जो है वो चक में fix करते वक्त एकदम अच्छे से fix करना है। It's not when the machine is operated, when the chuck is rotating, then you must check is the workpiece which you have assembled on the chuck is wobbling or not. If it is wobbling, then it is not nicely assembled, okay. Then due to which what will happen, irregular use of tool will happen on the workpiece and hence that it will cause problem for tool life of the tool. ओके सो दोनों जो है देन बोथ मस्ट बी रिजिड इनफ सो दैट द ऑपरेशन परफॉर्म विल बी गुड। सो रिजिडिटी ऑफ मशीन टूल एंड वर्क्स हेंस इज फिनिश्ड। नाउ आर लास्ट टॉपिक इज रिमेनिंग फॉर द टूल लाइफ विच दैट इज फैक्टर अफेक्टिंग फॉर द टूल लाइफ। सो वॉट इज दैट? सो इट इज अवर कटिंग फ्लूइड्स। सो कटिंग फ्लूइड्स कब यूज करते हैं, इसका इम्पोर्टेंस है क्या? तो ये यहाँ पे तो शॉर्ट में दिया गया है, बट कटिंग फ्लूइड्स इज अ वन डिफरेंट टॉपिक टू डिस्कस ऑन। देयर आर मेनी काइंड्स ऑफ कटिंग फ्लूइड्स, देयर आर वेरियस कटिंग फ्लूइड्स। अगर आप कॉलेज में अगर आप वर्कशॉप कर रहे हैं तो जनरली सोप वाटर यूज किया जाता है, पर बाहर जो है बहुत तरह के कटिंग फ्लूइड्स हैं। जनरली कटिंग फ्लूइड का काम इतना ही है कि जो हम ऑपरेशन करते रहते हैं तब आपकी हीट बहुत होती है, तो हीट का कम करना, जिसके वजह से आपका जो चिप है, चिप के लेंथ भी बराबर से होती है, मतलब शॉर्ट चिप्स नहीं होती, डिसकंटिन्यूस भी नहीं होती, कंटिन्यूस विथ बिल्टअप एजेस ऐसे भी नहीं होती, ओके। सो मेनली मैंने जब भी देखा है वर्कशॉप में, कॉलेज में करते वक्त, तब मैंने ये ड्रिलिंग ऑपरेशन करते वक्त देखा है। ड्रिलिंग ऑपरेशन करते वक्त जनरली कटिंग फ्लूइड्स बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। सो अब तो थ्योरी देखते हैं। फॉर इफिशियंट परफॉर्मेंस ऑफ द ऑपरेशन कटिंग फ्लूइड्स आर यूज्ड। ओके सी, फॉर इफिशियंट परफॉर्मेंस ऑफ ऑपरेशन कटिंग फ्लूइड्स आर यूज्ड। कटिंग फ्लूइड्स
reduce the heat between the tool and work, reduce friction, improve surface finish, help in chip breaking and washing ways. So देखिए, मैंने अभी आपको बोला कि chip breaking में use होता है, washing aways मतलब with the help of fluid क्या होता है, जो आपके chips जो है कुछ जो अंदर ही रह गए हैं while operating, they also throw that chips out. Okay, तो it wash aways which it improves your surface finish also, it reduces your friction. Okay, generally cutting fluids कब use होते हैं, तो they are used for decreasing the heat between tool and work. Okay, simple याद रखो. So these were all the factors which are affecting the tool life. ठीक है, ये आपके factor हो गए थे. Cutting speed कैसा है, एकदम स्लो भी नहीं चाहिए, एकदम फास्ट भी नहीं चाहिए. फीड और डेप्थ ऑफ कट, एकदम डीप अगर लोगे तो टूल वियर होने का चांस ज़्यादा है, टूटने का चांस ज़्यादा है, उसके नोज को हार्म होने का चांस ज़्यादा है. टूल ज्योमेट्री, उसमें हमने देखा रेक एंगल, देखा उसमें नोज रेडियस देखा. ओके, उसके बाद आप क्या होता है, टूल मटेरियल, टूल मटेरियल आपका कैसा चाहिए, उसकी स्ट्रेंथ, उसका टफनेस ये ज़्यादा चाहिए. उसके बाद हमने वर्क मटेरियल देखा, वर्क मटेरियल अगर बहुत ही हार्ड है देन इट विल बी डिफ़िकल्ट फॉर यूज़, वो यूज़ अपना टूल टूल के लिए डिफ़िकल्ट होगा वर्क मटेरियल अगर हार्ड होगा ज़्यादा तो. उसके बाद आता है आपका नेचर ऑफ कटिंग, नेचर ऑफ कटिंग में इंटरमीडिएट टाइप और कंटिन्यूस टाइप. तो कंटिन्यूस टाइप है तो अच्छा है, आपकी टूल लाइफ, टूल की लाइफ अच्छी होने वाली है. उसके बाद आता है रिजिडिटी ऑफ मशीन एंड टूल एंड मशीन टूल एंड वर्क. तो रिजिडिटी अगर ज़्यादा रहे तो अच्छा है, कम रहे तो प्रॉब्लम है. कटिंग फ्लूइड्स, कटिंग फ्लूइड्स क्यों यूज होते हैं, कटिंग फ्लूइड्स हमारे जनरली यूज होते हैं ताकि हीट जो है बिटवीन द टूल एंड द वर्क पीस वो रिमूव करने के लिए. इट इज़ ऑल्सो यूज फॉर चिप ब्रेकिंग, इट इज़ ऑल्सो यूज फॉर वॉशिंग ऑफ, इट इज़ ऑल्सो यूज फॉर रिड्यूसिंग द फ्रिक्शन दैट इज हीट रिमूविंग. ठीक है, तो ये तो मैंने अभी शॉर्ट में बताया था, अब एज अ समरी मैंने अभी ये शॉर्ट में बता दिया. तो हमारा आज का टॉपिक फिनिश हुआ, आज का टॉपिक था हमारा टूल लाइफ और फैक्टर्स अफेक्टिंग टूल लाइफ. तो जनरल मैंने आपको ये फॉर्मूले जो बताए थे ये याद रखना, टोटल वॉल्यूम रिमूव फ्रॉम द टूल इज वी इंटू 1000 इंटू टी इंटू एफ इंटू टी. नॉमेनक्लेचर मैंने वैसे भी आपको बता दिए थे, ये इक्वेशन याद रखना वी टी रेस टू एन इज इक्वल टू सी, जिसमें मैंने आपको बताया था वी टी और एन दोनों तीनों क्या है, सी आपका कांस्टेंट है. ये दो फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, वी इज इक्वल टू 257 बाई टी रेस टू 0.19 इंटू एफ रेस टू 0.36 इंटू टी रेस टू 0.8. और इसे भी यही भी और इसी फॉर्मूले को ये भी कहा जा ऐसा भी देते हैं कि वी इज इक्वल टू सी अपॉन F raised to A into T raised to B, where C is also constant and B, A and B as B are also constant, which are depend on the mechanical property of the workpiece. ठीक है, तो ये था आज के लिए, this was today's topic. Thank you.